हेलो दोस्तों, हम आपको पावर पॉइंट के कनेक्शन बताएंगे बड़े आसानी के साथ 2 मिनट में। ये देख सकते हैं आप, ये फेस का वायर ये टर्मिनल में इस तरीके से लगाएं और आप स्क्रू को अच्छे से कसें ताकि लूज़ कांटेक्ट ना रहे। ये देखिए, इस तरीके से फेस का सप्लाई हम दे देंगे और ये इंडिकेटर में मिलाते हुए ऑफ। और देख सकते हैं आप किस तरीके से हम लगा रहे हैं। इस तरीके से आप बड़ी आसानी के साथ पावर पॉइंट के कनेक्शन कर सकते हैं। और ये हम मेन लाइन का फेस लगाएंगे यहाँ पर। ये देखिए, मेन लाइन का फेस लग चुका है यहाँ पर। और ये न्यूट्रल, मेन न्यूट्रल को इंडिकेटर में मिलाते हुए ये भी हम लगा दे रहे हैं। ये देख सकते हैं आप, पावर पॉइंट के कनेक्शन हो चुके हैं। ये अपनी वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है।